पैरट भी मिट्ठू है। अरे भाई तो फ्रेंडली काफ़ी दोस्ती होगी है। रैपिड्स, क्यूट रैपिड्स है मैंने। अरे भाई, अरे तुम, अरे इस साइड को, उस साइड को चले जा। वो तो भाग गया भाई, मेरे ख्याल से गुस्सा हो गया, गुस्सा। तो ओए भाई, उन्हें पता नहीं क्या हुआ। चले भाई खाओ, पेट भर के खाना। तो अरे तुम इस साइड को हो जा, इस साइड को चल, ठीक है। चले भाई, ओ पैरट भी बोला के सीधी कर दो घास भाई, एक सेकेंड रुक जाओ बेटा। बैठ गया, अभी धीरे से बैठ गया है, देखता हूँ जाएगा तो नहीं। अरे जाना नहीं भाई, तू भी घास खा मज़े से। तो भाई हमारा पेरेंट्स भी अभी घास खा रहा है, और ये डरा देते हैं। अभी डर नहीं रहा, काफ़ी सुकून से बैठा। ओए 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 ओए, किधर गया किधर गया किधर गया, ये रहा। ओ माय गॉड, और ये ना, अभी ना गम्मा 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 मत करें।